नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल टेक द्विती में। तो दोस्तों, मैं आज बात करने वाला हूं एक बहुत ही बेहतरीन फीचर्स वाले मिड रेंज फ़ोन के बारे में, जिसके फीचर्स काफ़ी ही कमाल के दिए गए हैं, जो कि 5G इनेबल के साथ साथ फोटोग्राफी और गेमिंग के लिए भी काफ़ी बेहतर फीचर्स इसका दिया हुआ है। सबसे मेन बात यह है कि ये एक्चुअली मिड रेंज का फ़ोन है जिसको कि आप सब लोग खरीद सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ Realme X50 5G का, जिसके डिज़ाइन और लुक्स वगैरह आप डिस्प्ले पर देख सकते हैं, जो कि काफ़ी ही प्यारा लुक्स और डिज़ाइन लग रहा है, दिख रहा है आपको, डिस्प्ले पर देख सकते हो आप। तो चलिए दोस्तों, इसके मैं मेनली आपको की फीचर्स के बारे में बात कर लेते हैं। तो प्रोसेसर पे आते हैं। प्रोसेसर में आप देख सकते हो यहाँ पे आपको Qualcomm का स्नैपड्रैगन 765 मिल रहा है। साथ में आपको 8 GB रैम मिल रहा है, LPDDR5X की रैम मिल रही है, 128 GB की इंटरनल मिल रही है। लेकिन यहाँ पे एक आपको निराश करने वाला चीज़ ये मिल रहा है कि साथ में ये फ़ोन SD कार्ड सपोर्ट नहीं करेगा। अगर ग्राफिक्स की बात करें तो यहाँ पर आपको Adreno 620 ग्राफिक्स मिल रहा है, GPU मिल रहा है। अगर क्लॉक स्पीड की बात करें तो यहाँ पर Qualcomm Cryo 475 के साथ में ऑक्टा कोर प्रोसेसर, यानी कि 2.4 GHz सिंगल कोर प्लस 2.2 GHz सिंगल कोर प्लस 1.8 GHz हेक्सा कोर प्रोसेसर मिल रहा है, यानी कि Qualcomm Cryo 475 कपल्ड प्रोसेसर मिल रहा है, जो कि काफ़ी ही बेहतर है। बेस्ट तो नहीं बोल सकता हूं, क्योंकि आप यहाँ पर आपको जो स्नैपड्रैगन मिल रही है वो 765 मिल रही है, जो कि एक एवरेज से थोड़ा सा ऊपर है। चलिए कैमरा की बात कर लेते हैं। अगर कैमरा की बात करें, फ्रंट कैमरा में आपको डुओ कैमरा मिलेंगे, जो कि 16 मेगापिक्सल प्लस 8 मेगापिक्सल के साथ में होगा, और साथ में आपको AI प्लस आई लाइट का फीचर्स दिया रहेगा। अगर प्राइमरी कैमरा की बात करें तो जो इसमें मेन कैमरा मिल रहा है, यहाँ पर आपको 64 मेगापिक्सल का मेन कैमरा मिल रहा है। साथ में आपको 8 मेगापिक्सल की अल्ट्रा वाइड कैमरा मिल रही है, 12 मेगापिक्सल का पोर्ट्रेट लेंस मिल रहा है, और 2 मेगापिक्सल का माइक्रो कैमरा मिल रहा है। यानी कि ऑफकोर्स फोटोग्राफी के लिए बेहतर मैं कह सकता हूँ, एक अच्छा फ़ोन कह सकता हूँ। लेकिन अगर गेमिंग की बात करूं तो मैं एक एवरेज से ऊपर का फ़ोन कह सकता हूं, बेस्ट नहीं बोल सकता। डिस्प्ले की बात करते हैं तो यहाँ पे आप काफ़ी बड़ा डिस्प्ले मिल रहा है, 6.6 इंच की IPS LCD डिस्प्ले मिल रही है, जो कि पंच होल डिस्प्ले होगा। रिजोल्यूशन की बात करें तो यहाँ पे 2400x1080 FHD प्लस का रिजोल्यूशन मिल रहा है। रिफ्रेश रेट की बात करूँ तो 120 हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट मिल रही है, जो कि विजुअलाइजेशन, जो काफ़ी प्यारा विजुअलाइजेशन होगा इसका, क्योंकि कमाल का रिफ्रेश रेट है। 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है, जो कि काफ़ी ही बेहतर और लेटेस्ट है। प्रोटेक्शन की बात करें तो यहाँ पर आपको गोरिल्ला ग्लास 5 मिल जाएगा स्प्लैश प्रूफ के साथ में। चार्जिंग की बात करें तो 30 वाट का फास्ट चार्जिंग मिलेगा, जो कि वूक 4.0 के साथ में आ रहा है, जो कि 70% चार्ज करेगा मात्र केवल 30 मिनट में, जो कि USB Type-C की चार्जिंग पोर्ट लगी है। बैटरी की बात करूं तो यहाँ पे आपको 4200 mAh की काफ़ी अच्छी बैटरी मिल रही है। अगर इसके फिंगरप्रिंट की बात करूं तो आपको साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट मिलेगा। एंड्रॉयड वर्जन की बात करूं तो यहाँ पर एंड्रॉयड वर्जन 10 साथ में Realme यूजर इंटरफेस के साथ मिल रहा है। नेटवर्क एंड कनेक्टिविटी की बात करूँ तो 5G और 4G के साथ में मिल रहा है। तो दोस्तों, जैसा कि मैंने जो भी इसके मेन इंपॉर्टेंट फीचर्स हैं, जैसा कि मैंने आपको बता दिया है, तो यह एक एवरेज से थोड़ा सा ऊपर का फ़ोन है। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। मिलते हैं अगली वीडियो में। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, ताकि मेरे नए वीडियो आपको आसानी से मिल जाए, क्योंकि मैं हर रोज़ एक नए फ़ोन के बारे में बताते रहता हूँ, जिसके सारे एनालिसिस के साथ साथ में आपको फीचर्स को डिस्क्राइब करता हूँ। तो दोस्तों, वीडियो अगर पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। तो आज के लिए इतना ही। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।